हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग समस्त। तो काली आसला वीडियो कर पारे जेहेतु पूरा टायर्ड थी आसिक खाई डायरेक्ट मुझे शोई पड़ी। तो एबे मुझे मार्केट जाऊँगी किसी ब्रेकफास्ट नहीं आसा कॉफी मन हो पीवा। तो चलो देखो मोटा आसे एपटे 11टा न होला जाए माने खरा आसु सीरियसली है। चल मोटा चले खाली कहूँ चलो गाड़ी जानी पार्टी हेल्ले भी डर लगुच ना धीरे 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 तो एपटे देखी पारे माने कुहुड़ी एमती जे रास्ता देखा जाऊनी ठीक से बहुत कुहुड़ी बहुत ठंडा लगुच। कुहुड़ी किसी देखा जाऊनी रास्ता किसी नु इंडिकेटर दे पार कौड़ी कॉफी पीऊ गोटे पोखरीटा से शिव मंदिर गोटे स्टाच्यू शिवंकर स्टाच्यू गोटे से देखा जाऊनी पर आसे देखिए मार्केट यहाँ बस स्टाण्ड किसी तो खोलनी यार एपटे गोटे अजब जिनस खाଇବା दुकान लेट रे खोलुची और ड्रेस दुकान फास्ट खोलुची कौन कहबे को सेटा होची फेमस पाटखड़ा मंदिर भीतर कथा हेला बेलू भी पाटर बांफ बाहर अंडारे कफी ना चा टे मिलगले जो शांति मोटा कौन खाइबू कि खा खा ने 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 खा खाइल मोटा मोटा खाली चरी जाऊँ आसला ने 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 ये गोटे शिवंकर स्टाच्यू अच्छे कुहुड़ी एक्चुअली देखा यहाँ आगुरी गोटे पोखरीटे थी आम डाडी कहते एबे तो पानी ना से एमती भी बढ़िया देखा चलतु जा देखा जाऊ 9टा बजला हेले भी कौड़ी देखी पारे घर भी आउ देखा तो ये घरे पहुँची गलु कॉफी भी पीवा हो गला। मोटा को कहली से गोटे ब्रेकफास्ट करिया से कहला ना घर सामने गोटे होटेल अच्छी जोटा कि ये से करवा और डैडी ब्रश भी नहीं गला
କିଛି ଦେଖାଯାଉନି, କେଉଁ ଗାଡ଼ି ଆସୁଛି କ'ଣ କିଛି ଦେଖାଯାଉନି। ତ ଆମର କଫି ପିଇବା ବି ସରିଲା, ଜଳଖିଆ ବି କରିଦେଲୁ। ମୋଟା ଯାଇଛି ଘରକୁ, ଯେହେତୁ ସୁ ପିନ୍ଧି ନଥିଲା, ୱିଦାଉଟ୍ ସୁରେ ପଳେଇ ଆସି ତାକୁ ଥଣ୍ଡା ଜୋରସେ ଲାଗିଲାନି। କହୁଛି ଭାଇ ଚାଲ ଆଗ ଆଡ଼େ ବୁଲିକି ଆସିବା, ବୋଲେ ହଉ ଚାଲେ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେ ଯାଇଛି ସୁ ପିନ୍ଧିକି ଆସିବ। ଏପଟେ ଯେଉଁ ଜଳଖିଆଟା ଆମର ସେପଟେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ କ'ଣ ଯେଉଁଠି ତରକାରୀ ଖାଇବେ ବହୁତ ରାଗ ଥାଏ। ଆଉ ସିରିୟସଲି ମାନେ ମୁଁ ଟିକେ ବି ରାଗ ଖାଇପାରେନି। ଏପଟେ ଜଳଖିଆଟା ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛି, କିନ୍ତୁ ସେପଟେ ବି ଭଲ ଲାଗେ, ବଟ୍ ମୁଁ ସେପଟେ କେବେ ତରକାରୀ ଖାଏନି। ଆଉ ଆଗରୁ ତ ଆମର ସେପଟେ କ'ଣ ଯେଉଁ ଘୁଗୁନି ସାଙ୍ଗରେ ସମ୍ବର ଚଟଣି ବି ମିଳୁଥିଲା, ଏବେ ତ ଆଉ ମିଳୁନି ସେ ସବୁ। କିନ୍ତୁ ଏପଟେ ଯେଉଁଠି ବି ଦେଖିବେ ମାନେ ସମ୍ବର ଚଟଣି ମିଳେ ଘୁଗୁନି ସାଙ୍ଗରେ, ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ବି ଲାଗେ। ତାପରେ ମୋ ମାମୁଁ ଘର ଗାଁରେ ତାଙ୍କ ଘର ପାଖରେ ଗୋଟେ ହୋଟେଲ ଅଛି, ସେଇଠି ଯେଉଁ ଜଳଖିଆ ମିଳେ ସିରିୟସଲି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗେ। ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ମାମୁଁ ଘରକୁ ଯାଏ ଆମେ ସେଇ ଦୋକାନ ହିଁ ଯାଇକି ଖାଉ। ମୋଟା ଆସୁ ଆମେ ଫେରି ଯିବୁ ସେପଟେ ଆଗକୁ ବୁଲିବାକୁ। रूमटा लॉक कर दे, रूमटा लॉक कर दे। मुँह खोलिले माने अपेक्षा आज बहुत कुड़ी सतरे आज किसी देखा ही जाऊनी। मोबाइल तो जना पड़ूनी, सामने देखला बेलू सतरे किसी जना ही पड़े ना। मजा तो आसती बड़ थंडारे फाटू, सीरियसली थंडारे फाटू कहीं आमर सेपटे भुवनेश्वर तो एत ठंडा नुह, एपटे तो बहुत ठंडा। आउ तो दारिंगबाड़ी कथा जानी थे, सेपटे जो ठंडा तो गोटे प्रकार अच्छी भावतु मैंने जार घर बाड़ी ना ये कि ठीक से पिंधिया पाऊना से केते कष्ट रोथे। आम तो सब फैसिलिटी पाई कौन आ कह जब भी गाँव को आसे पर्टिकुलर यही प्लेस को सब आसे संध्या टाइम रे आसे। यहाँ मो फास्ट टाइम विंटर सीजन रे सकाळे आसी कुड़ी टाइम ना मोटार मोर यही पर्टिकुलर प्लेस को सब आसे। जब भी मु गाँव को आसे एबे तो कुहुड़ी रे किसी देखा जाउनी, इवनिंग टाइम रे जेतोले सनसेट हुए एरिया देखिए एते सुंदर लगे जे कहते बहुत बढ़िया लगे सीरियसली। आमर जड़े भाई थिले मु जोड़ी जॉब करथली फर्स्ट अमन भाई कहीकि अमन भाई एटा तुम खास देख केमती प्लेस माने मु एक्सप्लेन कर पारिनी सीरियसली एते सुंदर लगे एपटे एरिया
तापर यही टाइम रे घाटी एरिया गुड़ाक जो गाड़ी ऊपर को धीरे धीरे चढ़े से टाइम देखिए घाटी एरिया जो सुंदर लगे माने जेहेतु बहुत घूरी आउटार व्यूटा एत बढ़िया लगुता है कौन आ तो मॉर्निंग टाइम रे एटा देखिले ए प्लेस मु इवनिंग टाइम रे आपन को देखिए सेतबेले केते सुंदर लगे अबे तो किसी देखा जाउनी जेहेतु कोड़ी पे ए आगु जानी लोकटा खाली तार गाड़ी शिखी गला तो सी खाली मु गाड़ी चलेबी होउची तो एबे हमें चलिलु घर को कहीं ना ठंडा बहुत जोर से होची तापर हाथ में ग्लोव्स जेहेतु ना हाथ गुड़ाक कोल्ला शोली लगे तो फिर हमको 11टा 11:30 बोधे पर खाई आम दारिंगबाड़ी बाहर एक्चुअली मो बड़ माँ घर से तो आसु जेहेतु मम्मी भी देखा करेंगे भौणी सह से जीवु आउ सेपटे रही हेनी कहीं तो थे दारिंगबाड़ी भी जो ठंडा या तो दारिंगबाड़ी आहरी अधिक ठंडा थे एप्रिल मसरे जाइए दारिंगबाड़ी विश्वास करेंगे एप्रिल मसरे आम भुवनेश्वर जमी गरम आप जानते सेपटे आम पानी गरम कर गाधेचु दिन बेले आ राति तो ब्लांकेट घोड़े शोचु एप्रिल मसरे दारिंगबाड़ी भावतु सेपटे कौ रेट्रे ठंडा हो तो चलते आम घर को पड़े कहीं ठंडा धीरे धीरे अधिक लगे आज काली अपेक्षा बहुत कुहुरी हो जेजे बाबा कौन ठंडा लगुच कि तमें तो आर्मी लोक थी तुमको कौन ठंडा लगे ठंडा लगुनि कौन कर